अगर ये बिल्कुल सच है तो फिर भाई ये एक गलत स्टेप था इंडिया का। अस्सलाम वालेकुम, हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद है इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल और पाकिस्तान के लोग ठीक होंगे। तो मेरा नाम है मोहम्मद उमर, आप देख रहे हैं एक जबरदस्त चैनल नबी रिएक्शन। तो यार जैसा कि जानते हो इंडिया के काफी ज्यादा फड्डे जा रहे हैं, पाकिस्तान से भी जा रहा है, चीन से भी जा रहा है और नेपाल से भी जा रहा है। तो देखते हैं यार, मेरे एक सब्सक्राइबर थे नेपाल से, उन्होंने मुझे ये वीडियो सजेस्ट किया। उन्होंने कहा आप ये वीडियो देखें और अपना रिव्यू बताएं इसके बारे में। तो मुझे वीडियो का कोई आइडिया नहीं, लेकिन इतना पता है कि जो इंडिया और टेंशन चल रही है इंडिया और नेपाल की, उसके ऊपर एक वीडियो है। तो वीडियो देखते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ बेल आइकन होगा वो भी प्रेस कर देना, और ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर के जिन्होंने की ये वीडियो है वो लिंक इन डिस्क्रिप्शन है, जाएं उनके चैनल को भी सपोर्ट करें। तो लेट्स जंप इनटू द वीडियो। 3 2 1 हियर वी गो। इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस द वॉटर इश्यूज इन द वेस्टर्न साइड ऑफ नेपाल। ओके, नॉट ओनली दैट, वी शैल शेयर द एग्जैक्ट पोर्शन ऑफ द कैलाश मानसरोवर रोड दैट इंडिया हैज कंस्ट्रक्टेड इनसाइड द बाउंड्री ऑफ नेपाल। नेपाल हैज बीन अ गुड नेबर टू इट्स बोथ नेबरिंग कंट्रीज चाइना एंड इंडिया। इंडिया और चाइना लगता था। द बॉर्डर इट शोस नेपाल इज नॉट बीइंग ट्रीटेड वेल बाय इंडिया। As you see the red highlighted areas, there are two major parts that India has claimed, but many evidences like the details of Sugauli Treaty, the maps prepared by British India around 1857, establish that these regions completely belong to Nepal. Okay. The source of Mahakali River is the Kali River, but India has been sharing through media that a small stream named as Lipo Stream is the source of Mahakali, which misinterprets the truth. Now, let's see the road that was constructed in this controversial land by India without any diplomatic consultation with Nepal. Kalapani region is a so-called disputed land. अगर ये बिल्कुल सच है तो फिर भाई ये एक गलत स्टेप था इंडिया का। Lipiadhura region is a controversial land, as there are many evidences establishing that it belongs to Nepal, but it has been claimed by India and also has been kept in their map. Now, let's check the details. The controversial bridge connecting Nepalachu and Gunji was constructed by India without consulting Nepal in between 2014 and 2015. The 22-kilometer road portion was constructed, which connects Gunji to Kalapani to Lipu Lake for Mansarovar track. Now, let's see the most questionable part. India constructed three controversial bridges in the land of Nepal to connect the Mansarovar track inside the boundary of Nepal. This is the first motorable bridge in the undisputed Kalapani region of Nepal that was constructed in between 2014 and 2015. As we can clearly see the terrain, India could not take the road in the west side of the Lipu stream. Suddenly, they construct a bridge and entered the undisputed official boundary of Nepal. India also built a new Kali temple, which is a question in itself that India is trying to manipulate the truth of origin of Kali River. Indian army has camped at Kalapani since 1962 during India-China war. Indian army started staying in the land with the permission from government of Nepal during the war and has not left till date. Oh. We can see this 1 kilometer route from the first breeze to second breeze, which is completely in the undisputed land of Nepal. This 1 kilometer route from second breeze to third breeze was in the so-called disputed land of Kalapani. However, while constructing this road in the so-called disputed land, Nepal was not consulted by India at any time, and a breeze was also constructed in between 2015 and 2017. Now, let's look at the portion of land that India has put in their new political map. Although there are several evidences that this portion completely belongs to Nepal. After political map of India was released in November 2019, Kalapani and Lipu Lake was made a part of India. Nepal sought a clarification, but India through media has explained that the Indian political map has not been changed regarding any boundary in Nepal side. However, we can clearly see that this portion of the land is in administrative map of Nepal since ages, during Sugauli Treaty of 1815 with East India Company, which was ruling over India. The Raja of Nepal renounces all portion of the land in west of Kali River, which means Kali River is the westernmost boundary of Nepal. Political map of India published in 2019 through Press Information Bureau shows the origin of Kali River is from Lipiadhura.
and this has raised these questions inside and outside Nepal. However, if we see the other side, Nepalese feel they have right to claim from Tista to Kangra, the Greater Nepal. तो वीडियो खत्म हो चुकी है। तो यार वीडियो का रिव्यू स्टार्ट होने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि यार मतलब इस वीडियो को हेट ना देना, क्योंकि यार ना यहाँ मैं इंडिया की डिफेंस करने आया हूँ ना ही कि मैं नेपाल का। तो कॉमन मैन वीडियो देख के ऑब्जर्व करेगा, मैं वैसे ही बताऊँगा जो मैंने ऑब्जर्व किया है, जो मेरा ऑनेस्ट रिव्यू है मैं वो दूंगा। मैं अनबायस्ड होके नहीं चलूँगा, अनबायस्ड होके एक रिव्यू दूंगा, क्योंकि वीडियो अगर मुझे नहीं पता कितनी सच्ची है कितनी सच्ची नहीं है, आपकी साइड से कितनी सच्ची सच्चाई आती है कितनी नहीं, नेपाल से कितनी सच्चाई आती है कितनी नहीं, ये मुझे नहीं पता, क्योंकि इसके लिए काफ़ी रिसर्च करनी पड़ती है। तो भाई मतलब इतना टाइम नहीं होता कि इतना रिसर्च करें, क्योंकि काफ़ी रिएक्शंस होते हैं, हमने अपना वीडियोज़ देख के रिएक्शन देना होता है, तो रिव्यू देना होता है। तो मैं सबसे पहले बात करता हूँ कि काफ़ी डिस्प्यूटेड एरिया है जो नेपाल और इंडिया के दरमियान है। तो यार ये काला पानी के नाम से एक जगह है, एक झील या नहर गुजर रही है, तो एक साइड पे इंडिया है एक साइड पे नेपाल है, तो दोनों क्लेम करते हैं कि ये हमारी साइड है। तो बहुत से लीडर्स ने कहा था कि अगली जो वर्ल्ड वॉर 3 होगी वो पानी की बेस पे होगी, तो इसलिए ये मतलब काफ़ी इंटेंस सिचुएशन है, क्योंकि वो रिवर काफ़ी जो फ्लो कर रहा है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और दोनों डिस्प्यूटेड एरियाज़ है, और दोनों क्लेम करते हैं कि ये हमारी साइड है और ये हमारी साइड है, और इंडिया कंस्ट्रक्शन कर रहा है वहाँ एक रोड की, तो ये भी काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो सकती है नेपाल की साइड से। और नेपाल कहता है कि ये हमारी साइड पे हमारी जो एरिया है जो ऑलरेडी नेपाल का हिस्सा है वो उस पर कंस्ट्रक्शन कर रहा है, तो यार जिसकी वजह से ये ना एक बहस छिड़ी हुई है कि ये हमारा ये हमारा, अब मुझे नहीं पता ये किसका है। तो यार 2019 में जब इंडिया ने अपना मैप डिलीवर किया था तो काफ़ी कंट्रोवर्शियल हो गया था, क्योंकि पाकिस्तान के कुछ हिस्से भी शामिल किए गए थे, ऐसा पाकिस्तानी गवर्नमेंट का कहना है और पाकिस्तानी सोसाइटी का कहना है, मैं अनबायस्ड होकर चल रहा हूँ, और नेपाल का भी यही रवैया था इंडिया के साथ कि आपने हमारा जो हिस्सा है यही कंट्रोवर्शियल एरियाज़ आपने अपने मैप में डाल दिए हैं, ये बल्कि नेपाल का हिस्सा, ऐसा नेपाल गवर्नमेंट का कहना था। तो तब भी 2019 में ये कशिश चल रही थी, लेकिन इतना मामला नहीं उठा था, तो अब और दोनों साइड से उन्होंने ये ना मैप मानने से इनकार कर दिया था। यार जो सबसे मुझे ना हर्ट हुई है बात वो थी इंडो जब चाइना वार हुई 1962 में, तो नेपाली गवर्नमेंट ने बड़ा दिल करके इंडिया को वो जगह दी थी, ऐसा जो वीडियो में दिखाया गया, डिस्क्लेमर दे दूं मैं, जैसा कि वीडियो में दिखाया गया कि वो 1962 से इंडिया ने वो ली भी नहीं जगह की, तो ये काफ़ी मतलब एक आपने बड़ा दिल करके जगह दी तो वो अगर लीव ना की जाए तो बहुत दुख होता है। और एक टेंपल कंस्ट्रक्ट किया था, लेकिन वो मेरे लिए इतना मैटर नहीं करता क्योंकि रिलीजियस है, तो दोनों साइड्स में हिंदू हैं, तो ये इतनी बड़ी बात नहीं है अगर इसने कंस्ट्रक्ट कर लिया, लेकिन ज़्यादातर ये होता है कि बाउंड्रीज कहाँ पे है। तो यार काफ़ी कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, मेरी नॉलेज इसमें ज़्यादा नहीं है, इसलिए मैं कोई बकवास नहीं करूँगा, और क्योंकि इंटेंस सिचुएशन भी बढ़ती जा रही है और मैं इसको जो हेट फैलाने वाले एलिमेंट को भी बढ़ावा नहीं दूंगा। दूसरी साइड पे चाइना और इंडिया की भी जो झड़पें हैं वो भी तेज़ होती जा रही हैं लद्दाख में, और काफ़ी इंटेंस सिचुएशन होती जा रही है, तो मैं सिर्फ यही कहूँगा यार अमन शांति कायम करो और मिल बांट के रहो यार, बॉर्डर फ्री, मैं तो कहता हूँ जैसे यार जो यूरोप में है ना बॉर्डर फ्री, उस तरह एशिया में कभी हो जाए, लेकिन एशिया के लोग मानते नहीं हैं, काफ़ी एग्रेसिव लोग हैं, लेकिन यार सबसे ज़्यादा जंगें जो है ना वो यूरोप ने लड़ी हुई हैं, लेकिन अब वो डिफेंसिव पे आ गए हुए हैं, मिलजुल के अमन शांति कायम कर ली हुई है, लेकिन अब हम अग्रेसिव हो चुके हुए हैं, तो हमें भी यार अमन शांति कायम कर लेनी चाहिए। अब मुझे नहीं पता, मैं अनबायस्ड होकर कह रहा हूँ, अब मुझे नहीं पता ये वीडियो कितनी सच्ची है, लेकिन अगर वीडियो कोई बंदा पहली दफ़ा देखे तो वो बिलीव करेगा कि मतलब ये सही कह रहा है, और उन्होंने काफ़ी ना इमेजेस भी दिखाई हैं, काफ़ी आर्टिकल भी दिखाए हैं जो ब्रिटिश ने पार्टीशन की थी वो भी उन्होंने दिखाई है, वो मैप्स भी दिखाए हैं, तो आपका इन बारे में इंडियंस क्या कहना है कि ये बिल्कुल दुरुस्त हैं कि या गलत हैं या मैनिपुलेटेड किया हो गया। तो यार अगर आप नेपाल से हो तो आपका इस बारे में क्या कहना है, थोड़ा गाइड कर देना, कोई लिंक्स वगैरह दे देना ताकि थोड़ा स्टडी की जा सके, और फिर मैं एक पॉइंट ऑफ व्यू बना लूँ कि कौन हक पे है और कौन नहीं, तो देखते हैं कि किसके मतलब कंट्री वाले ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। तो अगर आपको आज का रिएक्शन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ बेल आइकन होगा वो भी प्रेस कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टाटा बाय बाय।